No, I'm not racing you guys. Look at him. Look at him. He was too much fast and furious. I was aware he's coming from behind. Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update. Yeah, we represent. Good morning everybody, this is Indian Hill Rider. Welcome back to my channel once again. Look at the weather. It's a beautiful morning with lots of travel. सुबह से जब से मैंने न्यूज़ चैनल खोला है, let me just switch it off, शायद अब आवाज़ ठीक आ रही होगी. सुबह से जब से मैंने न्यूज़ चैनल खोला है तब से मुझे बस एक ही चीज़ सुनाई दे रही है. दिल्ली में बारिश, NCR में हालत ख़राब, और ख़ास तौर पे नोएडा में ये देख रहे हो ऊपर की तरफ जो है ये वाला एरिया जो है पूरा फ्लाईओवर जो है ये अभी बना है और इसमें पूरा पानी भरा पड़ा है, जिसकी वजह से काफ़ी गाड़ियाँ फंसी हुई है, ऐसा सुनने में आया मुझे. जाम जाम जाम, हर जगह ट्रैफिक जाम है. वहाँ पे भी ट्रैफिक जाम दिख रहा है मुझे. आई डोंट नो क्या होने वाला है. लेट मी जस्ट लुक इनटू द सिचुएशन. जाम्स आर देयर और ट्रैफिक जाम तो मिलने ही वाले हैं दोस्त. क्या हालत होने वाली है आई डोंट नो. अभी तो शुरू करी है हमने भी अपनी आज की यात्रा. देखते हैं क्या ट्रैफिक जाम होता है, क्योंकि जहाँ तक मुझे पता है ये ऊपर का जो फ्लाईओवर अभी अभी बना है दिस इज़ एंटायरली ब्लॉक्ड अप. बुरी हालत हो चुकी है, इसके ऊपर पानी लबालब भरा पड़ा है, जिसकी वजह से देखते हैं क्या होता है भाई लोगों. विश मी लक. आई वॉज प्रेइंग फॉर बारिश, बट बारिश के ये साइड इफ़ेक्ट होंगे ये नहीं पता था मुझे कि इतनी बुरी हालत हो जाएगी. कोई मैनेजमेंट नहीं है, कुछ नहीं है, दिख रहा है हालत भाई. सो पानी का भराव शुरू हो चुका है अभी से ही. इसके साइड इफ़ेक्ट दिखने लगे हैं और बेचारी एम्बुलेंस फंसी पड़ी है. Let the ambulance go, buddy. Come on, go, man, go. I at least make sure that I never come on way of any ambulance. At least मेरी वजह से hindrance ना हो यार. क्यों करें ऐसा? Because किसी की ज़िंदगी और मौत का सवाल है. Let them go. एम्बुलेंस ही तो है, जाने दो यार. तुम्हारा क्या चला जाएगा थोड़ी देर में. Don't do that, don't do that. That's okay. Oh shit, look at the opposite side. पानी से लबालब भरा हुआ है इस टाइम पे. Shit. People should understand. यहाँ आप अकेले नहीं चल रहे हो इस सड़क में. दूसरी साइड इट्स ऑलमोस्ट फुल यार. नदी बन चुकी है एंड पानी इतना है मुझे नहीं पता चलता कि वो पानी जाने कहाँ वाला है. अभी तो मुझे लग रहा है हमें भी मिलने वाला है वही चीज़. मदद है खुदा, खुदा है मदद है. Let it be like this baby. और क्या कर सकते हैं. पानी तो पानी है, बहुत सारा पानी है, चारों तरफ पानी है. एंड आई गेस अरे बाप रे, आगे भी पानी ही पानी है भाई. वन ऑफ अ काइंड ऑफ राइड वेयर आई डोंट वांट टू गेट वेट बट आई विल गेट वेट.
I guess it has started raining again. Okay, back to the road again. Look at the condition, man. Water everywhere. Not a single drain to go it out. जबकि बगल में नाला ही है यार. तब ये हालत है सोचो. हाँ. I'll just put it on first gear and cruise on to that one. Oh, I can understand everyone's situation, man. Oh shit, ये भी गया. ओफ, ये भी गया. कितना डैमेज हुआ भाई. ओ तेरी हालत है खराब सड़कों की आज. ये है 2 घंटे बारिश तेज पड़ने का नतीजा. सिर्फ 2 घंटे तेज. मुंबई की तरह अगर यहाँ पे 2 महीने 1 महीने बारिश लगातार पड़े, ये शहर तो गायब हो जाए भाई. क्या क्या नहीं झेलते हम लोग. एक्सट्रीम गर्मी, गंदी वाली बारिश का लॉगेज. अरे मतलब बारिश में लॉग के महीने में हम वी लॉग बना रहे हैं. वाह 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 वाह. यहाँ पानी नहीं लॉग हो रहा है, हम वी लॉग बना रहे हैं. I don't know अंडरपास की क्या हालत होगी. Should I take it? I think it is not a good idea for me to take that. हालत देखो जरा साला. ये है हमारे देश की हालत. कूड़ा. ओ शिट मैन. ये है क्लीन और ग्रीन इंडिया. दिख रहा है तुम्हें? कहाँ से दिखेगा? तुम्हें तो वी लॉग में दिखेगा.